सो वेलकम बैक आवर न्यू वीडियो। आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक मैकेनिकल कीबोर्ड को जो कि कॉस्मिक बाइट की तरफ से आता है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और ये ऑर्डर जो मुझे रिसीव हुआ है ये हुआ है कॉस्मिक बाइट की ही तरफ से। मैंने उनकी ही साइट से ऑर्डर किया था। ये ब्रांडिंग मिल जाएगी, ब्रांडिंग या इनकी टैग लाइन स्विच टू गॉड मोड। और अगर हम बैक साइड की बात करें बॉक्स के, तो यहाँ पे भी कुछ चीज़ें मेंशन की गई हैं, इसके बारे में आप पॉज करके पढ़ सकते हो उसको। कीबोर्ड का बॉक्स सबसे पहले हमें देखने को मिल जाती है इसकी अटैचेबल वायर टाइप सी वाली, जो कि इसकी ये ब्रेडेड नहीं है बट इसकी क्वालिटी अच्छी है। यहाँ पे इसका लोगो ब्रांड का, इसको रखते हैं साइड में। और ये हमें सामने देखने को मिल जाता है कुछ इस टाइप की पैकिंग। ये हमारा कीबोर्ड, इसको भी रखते हैं अभी साइड में। देखते हैं और क्या क्या है। एक यूज़र मैनुअल, इसकी बहुत ज़्यादा नीड है क्योंकि ये एक 60% कीबोर्ड है। इसके लिए इसमें शॉर्टकट्स होंगे, ये QR रजिस्टर, वारंटी का जो भी होता है। और हमें साथ में मिल जाता है इसके एक ये स्विच पुलर, जो कि कुछ इस टाइप का है, क्योंकि इसको निकालने के लिए जो कि अभी बन गया है। ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि ब्रांड ने इसके साथ ही दिए हैं। और 2 स्विचेस हमें एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, जो कि मैंने जैसा कि आपको बताया कि मेरा ब्लू स्विच वाला है ये कीबोर्ड। मुझे एक स्विच मतलब 2 स्विच एक्स्ट्रा मिले हैं। मैं इनको रिप्लेस कर सकता हूँ अगर मेरे कुछ स्विचेस ख़राब हो जाएं। तो ये हमारा कीबोर्ड की कुछ लुक है, जो कि भाई काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसको मैं हटा देता हूँ ताकि आप सही से देख पाओ, प्रॉपर फ्रेम में आ जाए। आप देख रहे हो कितना छोटा कीबोर्ड है। ये ज़्यादा छोटा भी नहीं है और हैवी है, वेट है। इसके पीछे एक कीबोर्ड की चीज़ें दे रखी हैं, कॉस्मिक बाइट मॉडल नंबर और इस जितना भी। और ये है RGB ऑन ऑफ करने के लिए डेडिकेटेड बटन दे रखा है। अगर ये ना भी देते तो चलता। और यहाँ पे कोई हाइट एडजस्टमेंट नहीं है, जो कि आप देख सकते हो। बट इसका जो फॉर्म फैक्टर है वो उन्होंने ऐसे बनाया है कि हाइट एडजस्टमेंट की इतनी नीड नहीं है। एलिवेटेड डिज़ाइन में ये देख सकते हैं आप। और ये वाइट कलर में मैंने ऑर्डर किया था, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब मैं आपको इसकी लाइट दिखा देता हूँ। ये कनेक्ट करते हैं इसको। ये टाइप C का पोर्ट, जो कि हमारी ये केबल लगेगी कुछ इस तरह से। और ये हमारा कीबोर्ड लाइट अप हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो। इस टाइम जो इफेक्ट है, मैं आपको एक बार लाइट्स ऑफ करके दिखाता हूँ ताकि आपको प्रॉपर समझ में आए। आप देख सकते हो अभी मेरी मेन लाइट ऑन है। इसको मैं थोड़ा डिम कर देता हूँ, क्योंकि अगर प्रॉपर डिम करूँगा तो फिर आपको इतना समझ नहीं आएगा, फिर ब्लैकिश आता है। अब शायद आपको थोड़ा व्यू अच्छा मिले, क्योंकि अगर मैं बिल्कुल डिम कर दूंगा ना फिर वो कैमरा एक्सपोज नहीं कर पाता सही से। ये हमारा कीबोर्ड है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। एक तो वाइट कलर में, और पर की RGB हमें मिल जाती है सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ में। उसके इफेक्ट्स दिखा देता हूँ। और ये जो बटन दे रखे हैं डेडिकेटेड एरो बटन है, इसमें आप कस्टमाइज भी कर सकते हो। और प्रॉपर वैसे भी है ये, मतलब आप ना भी करना चाहो तो भी ठीक है। देखो सबसे पहले FN कीज दबाएंगे, जो इसकी लाइट है इसकी स्पीड कम और ज़्यादा कर सकते हैं। इफेक्ट की देखिए, ये क्या नाम है, स्लो हो गई, ये फास्ट हो गई। चलो मैं आपको इसके इफेक्ट दिखा देता हूँ। 1 ये ब्रीदिंग इफेक्ट, इसका ये ब्रीदिंग इफेक्ट है। सॉरी वो ब्रीदिंग नहीं था, वो तो नहीं क्या था, जो भी था। एक और ये इफेक्ट
एक ये फिर एक इफेक्ट ये शायद से एक ही कलर है। अच्छा जब हम क्लिक करेंगे कि इस पे तो ही चलेगा, ये जो अभी आया था ये फिर वही वापस। अब जाएंगे हम इसमें, ये एक इफेक्ट, ये शायद से कलर के लिए, ये देखिए इस सिंपल कलर के लिए अगर आपको कोई कलर स्पेसिफिक रखना है, हर कलर में आपको इफेक्ट मिलेंगे जो कि ये इफेक्ट्स हैं हर उसमें। और आपकी प्रोफाइल भी बना सकते हो ऐप के थ्रू, सॉफ्टवेयर के थ्रू, जो कि हमें डेडिकेटेड दिया है कंपनी ने। और ये भी इसकी काफ़ी सुंदर, मैं आपको एक कलर और दिखा देता हूँ। ये एक कलर है, एक ग्रीन कलर है, एक रेड कलर है, एक ब्लूइश, येलो, वाइट। सो ये इसके प्रीसेट्स थे, इतनी ही इसमें RGB इफेक्ट्स मिलते हैं। और अगर आपको और करने हैं पर की, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, सो वो आपको मिलेंगे। आपको उसका जो सॉफ्टवेयर मिला उसमें आप प्रोफाइल्स भी बना सकते हो और काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट्स हैं उसमें। सो मैं लाइट्स ऑन कर देता हूँ और मैं आपको एक बार इसकी कीज की वो दिखा देता हूँ कि टाइपिंग साउंड। ब्लू स्विचेस में क्लिक की साउंड आता है, जैसे कि आपको पता ही है। तो मैंने ट्राई किया नहीं है अभी तक, आपके सामने मे बी शायद ओके, ये इसके स्विचेस हैं, ये इसके की कैप्स, हाँ ये लगती है। जो कि मैंने बटन बताया था आपको, जो है ना स्विच दे रखा है, ये इसको करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगी नॉर्मल। अब मैं बात करूं अपने एक्सपीरियंस की, जो कि मुझे एक्सपीरियंस है कि कॉस्मिक बाइट की सर्विस की प्रॉब्लम है। कैसे मतलब, मैंने पहले ऑर्डर किया था आर्टिमिस, जो कि मैंने ब्लैक कलर किया था, बट अनफॉर्चुनेटली मुझे वाइट कलर की मतलब एकदम से मन कर गया था कि भाई वाइट कलर मंगा लेता हूँ मैं, क्योंकि ब्लैक कलर का ऑलरेडी है मेरे पास। तो जब मैंने उसको कैंसिल करने की कोशिश की तो कैंसिल ही नहीं हुआ। और जब जैसे तैसे वो डिलीवरी बॉय आया, जब मैंने उसको रिजेक्ट किया, प्रीपेड था मेरा ऑर्डर, उसके बाद वो 1 वीक पूरा प्रॉपर ले गया रिफंड के लिए। एक तो ये लोग कॉल नहीं उठाते, इनका सर्विस इतनी बेकार है कि बस पूछो मत। और ये व्हाट्सएप पे चैट करते हैं, और चैट में भी ये नहीं कि आप अगर चैट करोगे तो तुरंत ही ये बोल देंगे हाँ भाई आ जाओ, मतलब अपना एजेंट आपको वो कर देंगे चैट पे अरेंज, नहीं, वो थोड़ा टाइम लेंगे, क्या पता 10 मिनट 20 मिनट 1 घंटा 1.5 घंटे बाद वो आए, तब आपसे बातचीत करेंगे थोड़ी बहुत। बस ये था मेरा रिव्यू। और जो कि मैंने ये बाय किया है, ये मैंने डिस्काउंट के साथ बाय किया है 1790 का, 1790। तो ये कीबोर्ड की प्राइस है जो कि मेरे को वर्थ इट लग रही है, क्वालिटी है भाई। मैं आपको एक बार साइड लुक दिखा देता हूँ। अगर आप टाइप भी करोगे तो ये था भाई रिव्यू इस कीबोर्ड का। ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक
चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो ये थी आज की वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।